अस्सलामुअलैकुम जी। ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही बेस्ट रेमेडी लेके आई हूँ खुश्क खांसी के लिए। ये बहुत कॉमन इशू है, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है। आपने सबसे पहले 1 कप पानी लेना है, ल्यूक वार्म वाटर आपने लेना है। इसमें थोड़े से मैंने जिंजर के स्लाइसेस ऐड किए हैं। इसके बाद ब्लैक पेपर 2 पिंच, ये आप देख सकते हैं। काली मिर्च मैंने इसमें ऐड की है और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जी 1 टेबलस्पून हनी यानी शहद। आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और डेली रात को सोने से पहले आपने ये ड्रिंक पी लेना है। आपकी ड्राई कफ़ का इशू सॉल्व हो जाएगा, बल्कि आपकी कफ़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद। इस ड्रिंक को यूज़